तो जैसे ही हमने लास्ट शॉट में बोला कि हम नेक्स्ट में मिलते हैं शॉट में आप लोगों से, तभी इसमें से आवाज़ आनी शुरू हो गई। कोल्ड स्टार्ट किया अभी देखो, एंड अभी से आवाज़ आने लग गई। मुझे एक और इसके अंदर एक इशू आ रहा है कि मतलब जैसे मैं एक्सेलरेट कर रहा हूँ, इसमें कोल्ड स्टार्ट का ना अलग आवाज़ आती है, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम आवाज़ है। वर्किंग तो है पूरा वो, हाँ इसको ऐसे तो कर नहीं सकते। देखो मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ, ये देखो चेन टेंशनर, ये सब इसकी वारंटी में कवर्ड होगा। कितने का आता है इसका टेंशनर? तो भाई ये है चेन टेंशनर, तुम सब देख सकते हो, ये होता है। सो व्हाट इज अप गाइस, दिस इज कुणाल एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। भाई ये व्लॉग ज़रूरी थी बहुत शूट करनी, क्योंकि यार मेरे इंजन के अंदर ड्यूक 390 के आ रही थी प्रॉब्लम, तो खड़ आवाज़ आ रही थी, तुम लोग जानते हो। बहुत लोगों का कमेंट आए थे कि भाई सॉल्व हुआ नहीं हुआ, क्या हुआ। तो भाई मैंने 2 बार जाके दिखाया, उन्होंने कहा हाई कंप्रेशन इंजन है ये वो। तो मैंने अब शिवा भैया से बात करी, उनको एक वीडियो भेजी, तो शिवा भैया ने मुझे कहा कि भाई तुम शोरूम आओ, मे भी चेन टेंशनर हो सकता है, जो कि मुझे स्टार्टिंग से प्रॉब्लम लग रही थी। तो उन्होंने बुलाया है, तो अभी अपन लोग शोरूम चलते हैं, वहाँ देखते हैं, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत इरिटेटिंग हो चुकी है। जैसी बाइक कोल्ड स्टार्ट कर रहा हूँ तब भी आवाज़ आ रही है, एंड जैसे वार्म अप हो जाती है तब भी आवाज़ आती है, बीच बीच में बंद हो जाती है। और अभी तुम मौसम देख रहे हो, मौसम हो रखा ऐसा बारिश वाला, तो हम लोगों ने रख लिया बरसात की। अब निकलते हैं फटाफट, क्योंकि अभी बज चुके हैं कितने, 11:50 हो चुके हैं। ठीक है, तो फटाफट शोरूम चलते हैं, एंड 1-2 चीज़ों की और प्लान है शोरूम में, प्लस इसके आगे एक राइड भी प्लान हो रही है। तो ज़रा देखते हैं क्या क्या सीन होता है। तो अभी चलते हैं, रास्ते में मिलते हैं लोगों को। तो भाई बाइक बाहर निकाल दी है, और बहुत ज़्यादा गंदी हो रखी है ये अपना क्रेटॉस, इसको धुलवाएंगे भी। लेकिन अभी हम स्टार्ट करके देखते हैं, कोल्ड स्टार्ट में अभी आवाज़ आएगी। अभी आवाज़ नहीं आ रही है, देखो सीरियसली बोल रहा हूँ, इस टाइम नहीं आ रही है। लेकिन मैं एक वीडियो डालूंगा अभी, इसके बाद तुम देखना जब मैंने कोल्ड स्टार्ट करी तो कैसी आवाज़ आ रही थी। कोल्ड स्टार्ट किया अभी देखो, एंड अभी से आवाज़ आने लग गई है। हाँ भाई, तो तुम लोगों ने देखा कि वो कोल्ड स्टार्ट में कैसी आवाज़ आ रही थी, तो वो आवाज़ सही नहीं है। प्लस चलते चलते कभी कभी स्टार्टिंग में ही आ जाती है, कभी कभी क्या नाम वार्म अप होने के बाद आती है। तो वहाँ जाके दिखाएंगे। जय गुरुजी, जय बजरंगबली, तो वहीं जाके दिखाने वाली चीज़ है। बाकी एक और चीज़ मुझे फील हो रही थी, अभी मैं बताता हूँ, पहले यहाँ से निकल जाए ज़रा। आनी शुरू हो गई आवाज़। तो जैसे ही हमने लास्ट शॉट में बोला कि हम नेक्स्ट में मिलते हैं शॉट में आप लोगों से, तभी इसमें से आवाज़ आनी शुरू हो गई। एंड मतलब समझ लो इतने में तो गर्म ही क्या होगी, इतने में ही आवाज़ आनी शुरू हो गई थी जैसे ही मैं गली के मोड़ पे पहुंचा था। तो पता नहीं क्या दिक्कत है। और मुझे एक और इसके अंदर एक इशू आ रहा है कि मतलब जैसे मैं एक्सेलरेट कर रहा हूँ, तो जैसे ही मैं एक्सेलरेट करता हूँ ना, जो रिस्पॉन्स सडन आना चाहिए ना, आ नहीं रहा। वो ऐसा लग रहा है एक लैग आ रहा है और फिर हो रहा है। तो या तो फ़िल्टर की प्रॉब्लम है, या कुछ प्रॉब्लम है, या फ्यूल जो है उसके अंदर प्रॉब्लम है। अब कुछ तो प्रॉब्लम हो रही है, तो दिखाएंगे। वैसे तो ये इशू मेरे को 2-3 बार फेस हुआ, फिर उसके बाद नहीं हुआ, लेकिन दिखाने में क्या जा रहा, दिखा देंगे। बट यार ऐसा होना तो नहीं चाहिए, इसके अंदर है राइड बाय वायर टेक्नोलॉजी, तो मतलब ये इशू आना तो नहीं चाहिए। क्योंकि राइड बाय वायर के अंदर आपकी वायरिंग का काम नहीं है, इलेक्ट्रिक सिग्नल जाते हैं यूसीयू को, और वो जल्दी ट्रैवल करते हैं, तो रिस्पॉन्स उल्टा जल्दी होना चाहिए। एंड जो लैग आ रहा है वो होना नहीं चाहिए। तो वो इसी कारण हो सकता है, या तो कोई कचरा कहीं फंस रहा है, तो उस कारण तो दिखाएंगे। सेकंड सर्विस अपनी हुई नहीं थी, क्योंकि इतने किलोमीटर नहीं चली, एंड स्टिल इतने नहीं चली हुई है। तो दिखाएंगे अभी कितनी चली हुई है, 1828 किलोमीटर ओनली। देखते हैं क्या कहते हैं। अगर वो कहते हैं थर्ड सर्विस करा लो, तो थर्ड सर्विस भी करा लेंगे। अगर वो कहते हैं अभी नहीं, बाद में कराना, क्योंकि एक राइड अपन लोगों ने मारनी है अभी, तो होगा तो उस राइड के बाद अपन लोग कराएंगे सर्विस। एक राइड प्लान हो रही है जो कि अभी इन मेकिंग है, तो अपन लोग तुम लोगों को दिखाएंगे, बताएंगे कि क्या चल रहा है प्लान। भाई इतना ज़बरदस्त बारिश का मौसम और जाम लगा हुआ है, और यहाँ पता नहीं क्या चल रहा है, इतने लोग इकट्ठे हो रखे हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। कुछ तो चल रहा है, पता नहीं कुछ तो है। पुलिस सब आ रखी है, जाम लग रखा है। बारिश का वैसी मौसम है, फंस गए तो बरसों मेगा हो जाएगा। बरसाती अपन लोगों ने डाल तो लिए, लेकिन स्टिल गोप्रो अगर हम इसमें माइक अडेप्टर लगा के रिकॉर्ड कर रहे हैं तो वाटरप्रूफ नहीं है ना, दिक्कत ये है।
इसीलिए बस अब फटाफट इसके माइका पहुंच जाए तो दिक्कत नहीं होने वाली। भाई आ गया है क्रेटोस का माइका। ग्रीक माइथोलॉजी पे नहीं जा रहे, KTM के शोरूम पे जा रहे हैं। तो शिवा भैया को बुलाते हैं और बताते हैं। शिवा भैया बाहर ही होंगे, ये रहे। बड़े भैया आप कैसे हो? ठीक है भैया। तो भाई आ रहे हैं शिवा भैया, अभी देखते हैं क्या प्रॉब्लम आती है। एक तो दोनों 3 प्रॉब्लम एग्जैक्टली, एक आवाज़ की, एक वो जो पिकअप की, और एक रफ थोड़ी हो रही है। कैसे हो? बढ़िया। क्या हुआ? वही इंजन की प्रॉब्लम, आवाज़ की आ रही। आवाज़ की आ रही? इसमें अभी तो नहीं आ रही थी वैसे, है ना? हाँ अब भी नहीं आ रही थी, जब घर से चला तब आ रही थी। इसमें कोल्ड स्टार्ट का ना अलग आवाज़ आती है, टक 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 टक, जैसे कोल्ड पे भी और गर्म होने के बाद भी आने लग जाती है। अभी घर से चला था तो आ रही थी, अभी नहीं आ रही। बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम आवाज़ है। भाई किस चीज़ में हो सकती है? गर्म होने पे, ज़्यादा ठंडे पे यार, ठंडे पे और गर्म पे, ज़्यादा गर्म होने पे कभी नहीं आता, कोई आवाज़ कभी करती। और एक और वरना क्या होगा, इंजन का वॉल्व वो चेक करना पड़ेगा देखो, क्योंकि 90% यही हो सकता है। हाँ इसके अलावा तो कुछ नहीं होगा। अभी या तो एक कान का आवाज़ सुनाई पड़ जाए, हाँ तो डायग्नोस करने में ज़्यादा परेशानी नहीं आती। हाँ हाँ। अभी सुनाई तो पड़ नहीं रही है। अभी चलते हुए थी, अभी आनी बंद हो गई। जब मैं घर से चला, आज जब स्टार्ट करी तब नहीं आई। और एक और चीज़ हो रही, जैसे बाइक को बीच बीच में पिकअप लेते हैं ना, तो मैं पिकअप ले रहा हूँ और वो आ ही नहीं रहा, 1-2 सेकंड का लैग ले रहा, फिर घूम करके चलती है। वो 1-2 बार ही हुआ बस, बाकी थोड़ी सी रफ चल रही थी। इसकी ना सेकंड सर्विस हुई नहीं थी। आजकल जो है रफ तो थोड़ी हो जाती है, बरसात का दिन। हाँ हाँ, लेकिन मैं तो उसमें शेड में रखता हूँ, मेरी तो ज़्यादा चली भी नहीं। चलती तो कीचड़ी से तो लगते हैं चेन। हाँ। असल क्या है ना, रफ गाड़ी चलेगी चेन से। हाँ। अभी इसका चेन बिल्कुल, गाड़ी को धो धागे, चेन एकदम क्लीन करके लूप कर दो और फिर चलाओ। अच्छा, मेरी सेकंड सर्विस जैसे हुई नहीं थी तो उससे कोई इश्यू तो नहीं? सेकंड सर्विस 1800 किलोमीटर ही चली अभी तक बस। देखो टाइम तो दिया ही जाता है। हाँ। या तो भाई आपका किलोमीटर चल जाए या टाइम हो जाए, दोनों में से जो पहले आ जाए। क्योंकि अगर सर्विस नहीं भी कराना तो बेसिक चेकअप तो करा लेना। वो आके कराया था मैंने, क्योंकि उस टाइम दादू गुजरे थे ना, तो मौका ही नहीं लगा था आने का। फिर जब मैं आया था, मैंने भैया को दिखाई थी, उन्होंने चेक करके कहा था कोई दिक्कत नहीं है, बस मैं वॉश करा के गया था और ल्यूब करा के गया था चेन। कोई नहीं, अभी वारंटी वॉइड तो नहीं होती इससे हमारी? ऐसा इशू तो पड़ता है, पर कोई नहीं, गाड़ी कम चली थी तो कोई बात नहीं। तो भाई देखते हैं, भैया लेके गए हैं, क्या इशू आता है। जब तकलीफ दिखानी होती है ना, तब आवाज़ नहीं आती इसकी। क्रेटोस भी ना बड़ा चंट है हमारा। तो भाई साहिल भैया आ तो रहे हैं बाइक चला के, अभी कोई आवाज़ नहीं आ रही वीडियो में, लेकिन आपने सुनी थी ना? हाँ वो तो है, ज़्यादा सही रहता है। फिर भी चेन टेंशनर चेक तो कर सकते हैं खोल के। अभी तो वर्किंग पे है पूरा वो। हाँ, इसलिए उसको ऐसे तो कर नहीं सकते, वर्क ना कर रहा तो बात है। नहीं आवाज़ तो वैसे आ रही थी ना, किन्हें बताना भैया। उसकी वही चेन टेंशनर एक बार चेक करवा दूँ, आवाज़ दे रहा है वो। क्या लग रहा है? टेस्टर के अलावा कुछ नहीं हो सकता ना, गाड़ी सही है ना? हाँ। देखो मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ, ये देखो। क्योंकि बिल्कुल अलग ही आवाज़ है ये, तो चेक करवा दो एक बार। वैसे चलाते हुए ना एक्सीलेटर में भी लैग आ रहा था, जैसे एक्सीलेटर दो तो वो ले ही नहीं रही थी एकदम से। वो 2-3 बार ही हुआ, ज़्यादा नहीं हुआ लेकिन हुआ ऐसा। मतलब ऐसा लग रहा है या तो कोई कचरा अटक रहा कहीं, या तो कुछ हो रहा। तो पेट्रोल में तो पानी बहुत आ रहा है। ये भी हो सकता है। अरे 390 का जरा टेस्टर पता करना पड़ा है। चेन टेंशनर ये सब इसकी वारंटी में कवर्ड होगा? अंदर खुला है, अंदर खुला दिक्कत। तो टेंशनर वो वारंटी में नहीं आता? 5 साल की वारंटी नहीं है बाइक की? कोई दिक्कत आ रही। अच्छा, तो टेंशनर वगैरह किसी की भी नहीं? 1 साल की भी नहीं?
टेंशन वगैरह की नहीं आती आपको, जैसे बाहर के ये क्लस्टर्ड हो गया, ये हो गया, इनका नहीं आता। जैसे अगर पेट में दिक्कत आ गई, मतलब आपको 2 साल का जो अंदर है उसके अंदर अगर आ गया, ऑयल लेवल कम हो रहा है या कोई, कितने का आता है इसका टेंशनर? होगा 250-300 फिर ठीक है, ज़्यादा नहीं है, 300-400 रुपये आइटम है, बहुत महंगा आइटम। अच्छा। और इसका जब हम ऑयल चेंज होता है जैसे सर्विस में, तो इसका एक ही तरफ से ऑयल निकलता है? मेरे को कोई बता रहा था एक तो नॉर्मल जहाँ से निकलता है, एक मैग्नेटिक भी कोई होता है वो खोलते हैं, वहाँ से भी कोई 250 ml ऑयल निकलता है, ऐसा कुछ होता है क्या? मैग्नेट में भी ऑयल चलता है। अच्छा, नहीं तो वो चेंज नहीं होता? वो वहीं से तो आता है, वही तो लेवल ऑयल है, वो तो वहाँ से पैसेज जरा ना उतर जाएगा। अच्छा, तो मतलब एक ही जगह से होता है ना ऑयल? बुलेट का सिस्टम होता है ना जैसे पुरानी 390 में होता था। ऐसा नहीं है, अच्छा अच्छा, ऐसा नहीं है, इसमें एक ही तरफ से होता है? इसमें ऐसा नहीं है। अच्छा, तो भाई चेन टेंशनर चेंज होने वाला है, तो चेन टेंशनर यहाँ होता है, देखते हैं। तो भाई ये है चेन टेंशनर, तुम सब देख सकते हो, ये होता है। पता नहीं क्या ही खतरनाक चीज़ है ये। तो अभी पूछते हैं क्या पर्पस है। चेन टेंशनर नाम से तो समझ आता है चेन पे टेंशन डाल के लगता है, लेकिन पर्पस और सब कुछ एक बार पूछते हैं, फिर पता चलेगा। साहिल भैया, होता क्या है चेन टेंशनर का काम? चेन पे टेंशन डाल के रखता है हैं? ये पुश करके रखती है, पुश शॉर्ट होती है इसके अंदर। अच्छा, वो चेन को पुश करके रखती है, झटका लगता है ना, हाँ, तो ये उसे धकेल के रखती है। अच्छा, तो मतलब धकेलने का। तो ये ख़राब कब होती है? मतलब कोई का हो सकता है इंटरनल उसके अंदर कोई स्प्रिंग वगैरह कोई ऐसा लूज पड़ गया। अच्छा, तो जब तक गाड़ी ओके नहीं है तो कैसे कह सकते हैं ये चीज़ वाकई ये चीज़ ख़राब हो गई, बोल सकते हैं ये चीज़? तो आप तो मेरे सामने नहीं है, ये तो बदल दिया मैंने, चलो कोई बात नहीं, गाड़ी सही होनी चाहिए। लेकिन वीडियो में तो आपने आवाज़ सुनी थी ना? हाँ, तो उसमें इशू आ रहा था ऐसा। वो तो हम मना ही नहीं कर रहे, उसके लिए तो हम नकार रहे हैं इस बात को। ये अब ना आए ना, बड़ी गंदी आवाज़ लगती है ये होता है। अच्छा, ऐसे काम करता है। और ये अगर इत्तेफाक से ऐसे रुक गया, हाँ आगे नहीं गया, हाँ टिक टिक की आवाज़ करके झटका लगा, आगे खुल गया, हाँ ऐसे भी झटके। हाँ, तो इसी की आवाज़ थी मेरे ख्याल से फिर ये हाँ, मतलब जब गड्ढों में ज़्यादा जाती थी ना तभी आनी शुरू हुई थी, और ये लास्ट तब आनी शुरू हुई थी जब मैं ऑफ रोड गया था, उसके बाद आनी शुरू हुई थी ये। साहिल भैया, इसका ना कि स्विंग आर्म बोल्ट वगैरह चेक कर देना, जैसी 100+ जाती है ना, वॉबल करी थी लास्ट टाइम भी जब मैं आया था, तो स्विंग आर्म का बोल्ट ढीला था इसका। बोल्ट ढीला था? हाँ, कौन सा? स्विंग आर्म का। ये वाला? हाँ भाई, एक बार स्विंग आर्म का बोल्ट भी चेक कर देते हैं। लास्ट टाइम तो ना हाथ से टाइट किया था, इस बार तो उन्होंने मस्त टाइट कर दिया है इसे। 2 hours later. तो भाई हम लोगों ने अपने ज़रा क्रेटॉस को यहाँ नहलाने भेजा था, तो क्रेटॉस नहा धो के सुंदर बंदर बन चुका है, एंड अपन लोगों की बिलिंग वगैरह रह चुकी है। अपन लोग ज़रा बिलिंग वगैरह करा लेते हैं, तुम लोगों को बिल दिखाते हैं कि क्या क्या चार्जेस आए, क्या सिस्टम हुआ। A few moments later. तो भाई ये रहा बिल, तुम लोग ध्यान से देख सकते हो। देखो ये चेन टेंशनर है, चेन टेंशनर 200 रुपये का आया है, ठीक है। और ये अपना क्या नाम, जो वॉशिंग वगैरह है 150 की, 350, और लेबर चार्ज उन्होंने नहीं लगाई, तो थैंक यू सो मच। और ये 5 रुपये का गास्केट वगैरह, तो 355 टोटल मेरा बिल आया है। तो भाई एक चीज़ तो भाई मैं कहूँगा, जो KTM देहरादून और ये मयूर बजाज की सर्विस है ना भाई, ये A1 है। इतना अच्छा स्टाफ, इतना कोऑपरेटिव, मतलब ऐसा लगता है कि तुम अपने किसी रिश्तेदार के पास ही आए हो और वो तुम्हारा सब काम करा रहा है। तो भाई यू शाउट आउट टू KTM देहरादून, मयूर बजाज, थैंक यू सो मच। है रवि भैया का भी, बाय भैया, रवि भैया का भी थैंक यू सो मच, और थैंक यू सो मच शिवा भैया का भी, क्योंकि ऐसे पॉसिबल नहीं हो पाता इन लोगों के बिना ये। अरे अपनी बाइक अभी तक धुली नहीं थी, हम लोगों को लग रहा था धुल गई थी, अबे धुली भी लग रही थी ना। उन्होंने कपड़ा वपड़ा मारा होगा तो और चमक जाएगी।
ये तो सीन हो गया बबुआ। बाइक जब तक धुल रही भाई, मतलब यू शाउट आउट भाई, इतना मज़ा भाई। शिवा भैया का थैंक यू सो मच। अभी अपन लोगों ने RC 390 की भी टेस्ट राइड ली, उसकी भी वीडियोस बनाई हैं तुम लोगों के लिए, तो आइए नेक्स्ट टाइम RC 200 की लेंगे। तो भाई अभी ज़रा बस यहाँ से बाइक निकालते हैं, देखते हैं, चला के देखते हैं, धुल जाए फिर तुम लोगों को रिस्पॉन्स बताते हैं। तो भाई बरसात हो चुकी है शुरू। अब अपन लोगों को क्या करना पड़ेगा, वीडियो यहीं पे एंड करनी पड़ेगी, गोप्रो सब संभालना पड़ेगा और फिर अपने बरसाती पहन के निकलना पड़ेगा, क्योंकि हम लोग रुक नहीं सकते, हम लोगों को शॉप पे जाना है। ठीक है, तो अभी मैं बस बाइक की आवाज़ चेक करता हूँ, तुम लोगों को दिखाता हूँ। बाकी बाइक तो बिल्कुल मस्त सुंदर हो गई है, क्रेटॉस मस्त हैंडसम हो चुका है। तो भाई गाइस द मोमेंट ऑफ ट्रुथ, कोई आवाज़ नहीं आ रही। ऐसी तो कोई आवाज़ नहीं है, अब ठीक लग रही है। अभी ऐसी डिफरेंट साउंड कोई नहीं आ रही। तो भाई गाइस यही थी वीडियो। जितने लोगों को इशू आ रहा था अपनी ड्यूक 390 के अंदर, ये ड्यूक 250 जिसके अंदर भी ये, तो वो चेन टेंशनर हो सकता है, एक बार जाके तुम चेक करवाओ। ठीक है, तो भाई बाकी ये वीडियो यहीं तक रखते हैं। तो भाई थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग। होप सो मैं तुम लोगों को हेल्प कर पाया हूँ, क्योंकि मैं 2-3 बार से खुद टेंस था, लेकिन इस बार ये सोल्यूशन निकल गया। होप सो यही प्रॉब्लम रही हो, क्योंकि यहाँ पे तो आवाज़ आई नहीं थी, घर से निकलते हुए थी एंड वीडियो थी, तो मैं लोगों को दिखा पाया। तो जब भी तुम्हें ऐसी कोई इशू आ रहा हो तो मुझसे रिकॉर्ड कर लो, ताकि तुम लोगों को दिखा पाओ। तो बस थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक ले टेक केयर, बाय बाय। We about to turn it on.